मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम सुमित। एपिक ब्लॉग्स में फिर से आपका स्वागत है। समय हो चुका है अभी 8:15 और हम जाने वाले हैं अपनी बाइक की सर्विस कराने के लिए। अभी जस्ट हम यहाँ से निकलेंगे, फिर उसकी सर्विस करवाएंगे बाइक की। आगे चीज़ें मैं आपको ऑन रोड बताता हूँ, देन दिखाता हूँ आपको बाइक की कंडीशन क्या है, बाइक में क्या क्या इशूज़ हैं। बिकॉज अभी आउट हाउस से आने के बाद बाइक में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हो गए। वो चीज़ें मैं आपको नीचे जाके दिखा दूंगा अभी, और बाकी चीज़ें आपको मैं शोरूम में बता दूँगा। चलिए फिर मिलते हैं। बाकी चीज़ें आपको ब्लॉग में पता चल जाएगा। बाइक चल के ऐसी कंडीशन ख़राब हो गई है ना बाइक की, क्या ही बताऊँ आपको। आवाज़ भी आ रही है पीछे से बहुत सारी। वैसे मैं सोच रहा था नेक्स्ट वीक सर्विस कराऊँ, बट इतना रुक नहीं सकते। 1000 से ऊपर भगाओगे तो यूज हो जाएगा, और यही इसका एक डिसएडवांटेज भी है। मैं आपसे यही बोलूँगा, बाइक कभी भी कहीं भी लेके जाएँ आप, लॉन्ग ड्राइव पे, लॉन्ग वीकेंड पे, अगर आप एक अच्छे राइडर हो तो बाइक को सर्विस करवा के प्रॉपर चेक करवा के ले जाएँ। बिकॉज बाइक में अगर बीच में इशूज़ या कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो फिर ट्रैवल करना पड़ता है। एंड मोस्टली नेकेड बाइक के जो मैकेनिक्स होते हैं वो आपको इजीली किसी भी टाउन में नहीं मिलते। बाइक कभी भी कहीं भी लेके जाएँ आप, लॉन्ग ड्राइव पे, लॉन्ग वीकेंड पे, अगर आप एक अच्छे राइडर हो तो बाइक को सर्विस करवा के प्रॉपर चेक करवा के ले जाएँ। बिकॉज बाइक में अगर बीच में इशूज़ या कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो फिर ट्रैवल करना पड़ता है। एंड मोस्टली नेकेड बाइक के जो मैकेनिक्स होते हैं वो आपको इजीली किसी भी टाउन में नहीं मिलते। वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। और मज़ा और रहता है यार, मतलब इतना मज़ा आया था ना कि क्या ही बताऊँ। सीरियसली बहुत मज़ा आया था मेरे को तो। बस 30 लेके गया था बाइक को, वाओ क्या फीलिंग थी यार वो, लिटरली भाई साहब मज़ा आ गया। मतलब तो दिल ऐसे हो गया गार्डन गार्डन। वो वाला सीन था। अपन आ गए हैं शोरूम, बाइक खड़ी कर देते हैं यहाँ पे। अभी तो कोई आया नहीं है, देख सकते हो आप, सारी गाड़ियाँ बंद हैं, गेट भी लॉक है। अभी आएंगे वर्कर, देन कुछ हो पाएगा। और बाकी तो भाई लोगों, अभी तो कोई आया है नहीं। अभी स्टाफ आएगा 9 बजे। हम बैठे हुए हैं अकेले यहाँ पे, और सारा शोरूम लॉक है। आप देख सकते हो दूर तक कोई नहीं दिख रहा, काउंटर भी खाली पड़ा है। आई थिंक 9:30 या 9 o'clock स्टाफ आएगा, देन अपन जॉब कार्ड बनवा। वर्कशॉप है, वर्कशॉप में हम एंट्री करने वाले हैं। एंड अभी तक कोई स्टाफ नहीं आया है, देख सकते हो वर्कशॉप। ये वर्कशॉप हो गया, ये गाड़ियाँ हैं। अभी तो कोई आया है नहीं फ़िलहाल, अभी स्टाफ आएगा थोड़ी देर में। अभी नंबर आ गया अपना, अभी गाड़ी रैप पे लगेगी, देन उसके बाद देखते हैं क्या क्या कमी है। लाइक अंकल जी लेके जा रहे हैं गाड़ी को, देन अभी इसमें देखते हैं क्या क्या इशूज़ है, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं। बाकी तो खुलने के बाद ही पता चलेगा क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। लाइक पता करते हैं, खुलने दो गाड़ी को एक बार। बाइक खुल चुकी है, देखते हैं क्या क्या इशूज़ है। मेनली जिसका हेडलाइट ये डेंट पड़ा पूरा का पूरा, ये चेंज होगा। जब से माउंट से वापस आए तब से गाड़ी में कुछ ना कुछ इश्यूज़ हो ही रहा है। पूरा का पूरा रफ हो गया, देख लो आगे से। अपनी गाड़ी खुल चुकी है प्रॉपर। ये देखो बाइक की कंडीशन, कितना डस्ट जमा हुआ है। आफ्टर ऑल खोलने के बाद कुछ बाइक ऐसे दिखती है। ये हो रही है बाइक की कूलिंग। अभी निकलेगा इसका ऑयल, देखते जाओ धीरे धीरे। इतना काला पड़ गया होगा, कुछ आइडिया भी नहीं है। अभी खोलेंगे, डस्ट पे कंपनी लगी है। अभी इसका खोल रहे हैं अपन हेडलाइट, देखते हैं हेडलाइट खुलने के बाद बाइक का लुक कैसा होता है। बिकॉज इसके जो टी में बैंड है वो यहीं से निकलेगा। अभी इसका टी खुलेगा, देखते हैं उसमें बैंड है कि नहीं है, तब पता चलेगा। टी निकलने वाला है, सॉकर इसके यहाँ पे है, पहिया इसका यहाँ पे है। गाड़ी की क्या हालत लग रही है बिना आपके, लिटरली बता रहा हूँ, मेरे को तो अच्छा लग नहीं रहा बिल्कुल। इसमें बैंड आया है, अभी पता चलेगा चेक होने के बाद क्या बैंड है क्या नहीं है। अभी भेज रहे हैं इसको चेक करने के लिए, वापस आके देखते हैं।
क्या बैंड है क्या नहीं। तो गाइस इसका जा रहे हैं बैंड निकलवाने के लिए अंकल। अभी थोड़ी देर बाद इसका बैंड निकलेगा, फिर देखते हैं। हम कुछ खा जाते हैं तब तक। हो चुकी है फिर, अभी जस्ट का वॉशिंग बाकी है। वॉशिंग कराने के बाद देखते हैं कैसी प्यारी लगती है। मैं तो उसी का वेट कर रहा हूँ। गाड़ी आ चुकी है वॉशिंग के लिए, इसका वॉशिंग होने वाला है। वॉशिंग होने के बाद देखते हैं कैसा लुक आता है। चलो कितना गंदा हो रहा है दोस्तों। सेल क्लीनर से प्रॉपर साफ़ हो जाएगा। अभी काफ़ी गंदा हो चुका है, अभी साफ़ हो रहा है। चैन कभी भी साफ़ करो, चैन क्लीनर से करो या डीजल से, पेट्रोल से नहीं करनी चाहिए क्योंकि पेट्रोल सूख जाता थोड़ी देर बाद। भैया हैं जो कर रहे हैं, फिर प्रॉपर साफ़ हो जाएगा। अभी देख लो भाई लोग, ये आ गया अपना लुक आफ्टर वॉशिंग। अभी जस्ट इसका पॉलिश बाकी है। पॉलिश बाकी होने के बाद इसका पॉलिश करवाते हैं, देन इसका जो फाइनल लुक है वो पता चल जाएगा। प्रॉपर यार आपको गाड़ी होगी प्रॉपर सर्विस। और ये आ रही है अपनी बीस्ट। अभी थोड़ी देर में जस्ट इसको लेके निकलते हैं, देन उसके बाद मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ, कितना टाइम लगा, कितना खर्चा हुआ, ऑल एंड ऑल लाइक। चलो मिलते हैं जल्दी। भाई लोगों, ये अपना बिल आया बाइक का, देख सकते हो आप इसमें कितनी सारी एसेसरीज लगी है। सीरियसली बहुत ज़्यादा। आफ्टर सर्विस कुछ ऐसा लुक आता है। मे बी शायद हमें 8 o'clock मॉर्निंग में आए थे और आफ्टर देन उसके 9804 इसमें दिखा रहा है। बाकी बहुत ज़्यादा इश्यूज़ कॉम्प्लिकेशंस हो गए थे, इसकी वजह से मैं प्रॉपर शूट नहीं कर पाया, बिकॉज हमें बाहर भी जाना पड़ा था। अब भी इसका टैंक फुल करवाएंगे, देन इसका देखते हैं उसके बाद इसका कितना माइलेज आता है, ऑल एंड ऑल जो भी चीज़ें हैं बाकी। चलो ये टंकी हो रही है फुल। अब भी जस्ट हम पावर का फिल्टर लाने वाले हैं इसमें। आफ्टर देन देखते हैं कितने का तेल आता है ऑल एंड ऑल, और कितना माइलेज निकालती है आफ्टर सर्विस, क्योंकि इसकी 4th सर्विस कंप्लीट हो चुकी है। एंड पेट्रोल शायद मेरी शायद 1100-1200 रुपये का तेल आएगा कम से कम, और आएगा और आएगा और आएगा और आएगा। सब लेते हैं दैन। गाड़ी कितना परफेक्ट चलती है, अभी स्पीड आ रहा है चलाने में। आपकी सर्विस काफ़ी गाड़ी स्मूथ हो जाती है, ना को वाइब्रेशन फील हो रहा है एंड ना कोई आवाज़ आ रही है। पहले तो कुकर की आवाज़ आ रही थी गाड़ी में से, अभी तो कोई आवाज़ नहीं आ रही है। लिटरली मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है आपका सर्विस। काफ़ी टाइम लग गया, खाया भी नहीं, थोड़ा से खाएंगे जाके बात करके। भाई एकदम अब खाली नहीं चल रही, लाइक कुछ भी फील नहीं हो रहा, वाइब्रेशन से फील नहीं हो रहा। फ्यूल टैंक हमने पूरा ही करवा लिया था पहले। बाइक को करते पार्क, काफ़ी चीज़ें मैं आपका एक्सप्लेनेशन देता हूँ ऊपर जाके। काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुके हैं अपन, इधर बाइक आएगी नहीं आएगी। इधर पार्क करके देखते हैं दिखती है। एट द लीस्ट सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं एंड आप बाइक की कंडीशन देख लो। ऑलमोस्ट मैंने सारी। राम राम सारे भाइयों ने, फाइनली हम आ चुके हैं घर पे और बाइक की सर्विस हो चुकी है फाइनली कंप्लीट। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले आके रुके हैं अपन एंड जो बाइक में इश्यूज़ हुए वो सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको ब्लॉग्स में कंप्लीट डिटेल्स में बता दिया है। और बाइक का जो बिल हुआ है, बाइक में जो भी एक्सेसरीज लगी है, वो सारा का सारा आपको ब्लॉग में सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एंड जाइए, डू वॉच, डू लाइक, डू सब्सक्राइब, प्यार दिखाइए वीडियो को। और फाइनली अगर तुम्हें कुछ कोई गलती लगता है, कुछ भी तुम्हें इश्यूज़ लगता है वीडियोज़ में, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे को बताइएगा कमेंट के थ्रू कि वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए राम राम सारे भाइयों ने, ख्याल रखिए।